हेलो एवरीवन, आई एम आयरिस एंड आई वेलकम यू ऑल टू द चैनल। मैं हूँ मॉन्ट्रियल कनाडा में। आज तारीख है 17 फरवरी 2025 और कल भाई एक बहुत ही ज़बरदस्त स्टॉर्म आया था जो पूरा दिन भर चला और अभी भी चल ही रहा है। काफ़ी तेज़ हवा चल रही है और स्नो पूरा उड़ रहा है। तो मैं कुछ नज़ारे दिखाता हूँ आप लोगों को कि क्या हाल हुआ है स्टॉर्म के बाद। पूरा बर्फ का पहाड़ बना हुआ है सब जगह। रास्ता तो है नहीं जाने का, फुटपाथ ब्लॉक्ड है, इतनी स्नो है।